क्यूट से दिखने वाले ये जानवर पहले के टाइम में बेहद ही खतरनाक होते थे। सबसे पहले ये ड्रैगन फ्लाई, हमारे यहाँ इसे तितुर बोला जाता है। भाई ये पहले के टाइम में साइज में इतने बड़े बड़े होते थे। नेक्स्ट हमारे क्यूट से प्यारे डॉगी, जिन्हें ज्यादातर लोग पालते हैं, लेकिन पहले के टाइम में ये डॉगी कुछ इस तरह के खूंखार दिखाई देते थे। नेक्स्ट ये स्लॉथ, जो कि छोटा सा क्यूट दिखाई दे रहा है, लेकिन भाई ये पहले के टाइम में इंसान से सच में कई गुना ज्यादा बड़े होते थे। इसे आप फोटो में देख सकते हो एक इंसान के साथ। नेक्स्ट ये रेलगाड़ी, जो कि पिद्दी सी दिख रही है, लेकिन पहले के टाइम में ये इतनी बड़ी होती थी कि इस पर बैठकर आप आसानी से सवारी कर सकते थे।